أعوذ بالله من الشيطان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. اللهم صل وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين أما بعد فقد قال سبحانه وتعالى في كلامه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا صدق الله العلي العظيم صلوات پر محمد سبحان دو دعاؤں ہیں جی اللہ وحدہ لا شریک دعا ہے باقی محمد وال محمد قائد ملت جعفریہ آغا حامد علی موسوی صاحب دے خالق درجات وچ بلندی عطا فرمائے اور چوہدری احمد خان صاحب دے خالق درجات وچ بلندی عطا فرمائے میرے محترم سامعین سورہ مبارکہ دہر دی تین آیتاں نال سلسلہ گفتگو جڑا جاری کیتا گیا ہے خالق کائنات نے انسانیت دی ہدایت واسطے راستہ بھی دیتا اور راہبر بھی دیتا خالق فرماتے ہیں انسان پر ایسا زمانہ بھی گزر چکا ہے جب اس کا کہیں ذکر تک نہیں تھا پھر ثم اس میں اس کے بعد خالق فرماتا ہے انا خلقنا الانسان من نطفہ امشاج پھر ہم نے پانی کے قطرے سے اس انسان کو پیدا کر دیا پیدا کیا تو نبتلیہ فجعلناہ سمیعا بصیرا اس کو آزمانے کے لیے ہم نے کان بھی دے دیے اور بصارت بھی دے دی سننے والا بھی بنا دیا اور دیکھنے والا بھی بنا دیا پھر خالق فرماتا ہے انا ہدیناہ السبیلا چونکہ ہم نے اسے خلق کیا تھا چونکہ ہم اس کی خلقت کو جانتے ہیں کہ اس کو کیا کیا ضروریات پیش آئیں گی جس نے خلق کیا ہے وہی جانتا ہے کہ کیا کیا پرابلمز ہمارے راستے میں آنے والی ہیں خالق فرماتے ہیں انہا ہدیناہ السبیلا پھر ہم نے ہی اس کے سامنے ہدایت کا راستہ رکھا ہم نے خود اس کے سامنے ہدایت کا راستہ رکھا اب اما شاکرم و اما کفورا اب ہم بندوں کو دیکھ رہے ہیں کہ یہ شکر کر کے شاکر بنتے ہیں یا کفر کر کے کافر بنتے ہیں یہ بندوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ شاکروں میں سے ہوتے ہیں یا کافروں میں سے ہوتے ہیں تو میرے محترم سامعین ہر بندہ اس امتحان چے کہ وہ شکر کرتا ہے یا کفر کرتا ہے یہ طے ہے کہ اللہ نے وہ راستہ سارے سامنے رکھ دیتا ہے اچھا جیسا راستہ ہوتا ہے ویسی ہی ہدایت کیتی جاتی ہے مثلا اگر ریت کی پٹڑی موجود ہے تو ادھر ویگن نہیں چلے گی ادھر تے ریل چلے گی جی سڑک ہے ادھر تے ریل نہیں چلے گی ادھر تے ویگن بس کار چلے گی اور ہوائی راستے تے ویگن نہیں چلے گی اتنے جہاز چلے گی اور بحری رستے بھی موجود نے اور کل تک جی گفتگو میں نال لا دن لگا کل تک کڑی ساری تو یاد آ جائے گی جہاں بحری رستہ ہے وہ چاہے ڈرائیور کام نہیں دینا وہ ملا کام دینا یہ مطلب بحری رستے کا ڈرائیور اور ہے بری رستے کا ڈرائیور اور ہے اور آسمانی فضائی رستے کا ڈرائیور اور ہے یہ مطلب جویں جویں کا راستہ ہوگا اویں اویں کا راہ رو اویں اویں کا راہبر ہونا چاہیے تو خالق کائے تھی اس طرح کرو نہ چلو مثلا ویگن کے ڈرائیور نو پائلٹ کی جگہ تے با دیو وہ بھی غرق پائلٹ نو اتھے ٹریکٹر تے با دیو وہ بھی غرق جدو تو اپنی سواریاں تے اپنی مرضی کریں تے ککھ نہیں رہندا اے دین دے متعلق تیری اپنی مرضی جیسا راستہ ہوئے گا ویسا ہی ادا رہنما ہوئے گا بہت شکریہ اور کل تک دی گفتگو جناب دے ذہن عالیش محفوظ ہوئے گی کہ کل میں کوشش کی تھی کہ ثابت کیتا جائے کہ پیغمبر اعظم ہر راستے تو واقف ہے پیغمبر اعظم ہر راستے تو واقف ہے اور نبی دا حق ہے کہ وہ جان تو پہلا امت نو آوارہ نہ چھوڑے
बल्कि किसी ऐसे के हवाले करके जाए जेड़ा तवा करे कि मैं जमीन के रास्तों से आसमान के रास्ते बेहतर जाऊं। और कल तक की थोड़ी जी गुफ्तगू जनाब के ज़हन चलेगी। शुक्रिया। या कल मैं ये भी अर्ज की थी कि अल्लाह ने सीधे रास्ते से चलन वाले दिया पेटा में जानवर मक्खियों के पेटा में भी शफा बना दी। यह मतलब जो है सीधे रास्ते से चलता है बहरहाल वो शफा। ये मैं महसूस किया है, शायद मैं इतने कल गल की थी कि नहीं, मैं महसूस किया है कि करबला ईसाई भी जानते हैं शफाउल लिन्नास। अल्लाह फरमाए ये शफा है इंसानों के लिए, शफा है इंसानों के लिए। उदी बच्चे शायद हिंदू खाएगा तो भी शफा ले जाएगा, मुसलमान खाएगा फिर भी शफा ले जाएगा, अंग्रेज खाएगा शफा ले जाएगा। उदी चल्ला ने शफा रखी, उदी मजहब की गल नहीं कि शिया खाणगे सुन्नी खाणगे, नहीं बिल्कुल भी नहीं, इंसान खाणगे शफा मिलेगी। शफा का ताल्लुक इंसानियत नाल मसलक नाल नहीं, शफा का ताल्लुक मजहब नाल नहीं। ऐसे डॉक्टर मौजूद ने उत्थे अहले हदीस भी चले जाते हैं, उत्थे सुन्नी दोस्त भी चले जाते हैं, उत्थे शिया भी चले जाते हैं, उत्थे गैर मुस्लिम भी चले जाते हैं, क्योंकि वो डॉक्टर है। शफा का ताल्लुक इंसानियत नाल होता है, शफा का ताल्लुक इंसानियत नाल होता है। हूँ मैं कल तो सोचना पाया, कल मैं तीन जगह पर गल की इतने शायद नहीं की, मैं सोचता सा कि हिंदू तिलक ला के करबला जाता है मक्के नहीं जाता। और तुसी चेलम तो देखो कि बला ये सलीब गले च लटका के एक कोरे अंग्रेज करबला जाते हैं, ये मदीने नहीं जाते। वो बंदे सोचते ने ये इधर तुरे ने, पता नहीं है शिया की किसी हमायत जाते हैं। बिल्कुल भी ऐसा नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं, साढ़ा उन्होंने की ताल्लुक। हाँ चूंकि उत्थे मेहमान होते हैं तो मेहमान नवाजी करना पैगंबर ने सिखाया, उन्होंने मेहमान नवाजी की जाती है। एक गले च सलीब है वो करबला जाता है मक्के नहीं जाता। असल गल है कि हरमैन च गैर मुस्लिम का दाखिला मना है, हरमैन च गैर मुस्लिम नहीं जा सकता, न मक्के दे हरम जा सकता न मदीने दे हरम जा सकता। मुल्क बंदा पूछता है ये मक्के नहीं जा सकते मदीने नहीं जा सकते, एक करबला टूट जाते हैं, ये की वजह है? मैं क्या गैर मुस्लिमों पर मस्जिदें बंद होती हैं शफाखाने बंद नहीं होते। शफा वाली गल एक होर अर्ज कर दें, कल वाली मजलिस पे मिलाना ताकि आज गुफ्तगू अगली शुरू कर सकता। मेरे मोहतरम सामीन कई बार स्टोर से बच्चा बैठा हो तो बंदे अगे चले जाते हैं कि असल मालिक को नहीं बैठा, छोटा बच्चा बैठा है, ये बच्चे की आखांगे तो की देगा, इन की समझ आने। कई बार इस तरह होंगे कि एक स्टोर तो एक दवाई मिलती है दूसरी नहीं मिलती, अंदरे इतने कोई नहीं, ए है ए नहीं, ए है ए नहीं। अजकल बहुत बड़े बड़े क्लीनिक्स आ गए हैं जिथे बंदे जाते इस वास्ते ने कि एवं उत्थे जावे एक मिलेगी, उत्थे जावे दूजी मिलेगी, उत्थे जावे तीजी मिलेगी। उत्थे जाने जिथों सारी पर्ची चो एक तो भी काटा ना हो, सारी बहुत शुक्रिया, सारी पर्ची चो एक तो भी काटा ना बचे। मैं बंद मशवरा दे रहा किसी ऐसे घर आओ जिथे जवाब ही ना हो, छोटा जाए तो बड़ा जाए तो जिथे हर बीमारी की शफा मिल जाए। अगली गल बच्चा बैठा हो दुकान छड़ जाते हैं खाली वापस नहीं जाए। मेरे मोहतरम सामीन जो अल्लाह ने हिदायत का इंतजाम फरमाया है उदे वास्ते जी अज मैं आयत इंतखाब की इस गल गुफ्तगू अगे चलाने वास्ते सूरह मुबारका सजदा की आयत मजीद है। साडा मौजू अलहम्दुलिल्लाह कल का वाज हो चुका है कि कुरान में नजरिया हिदायत, कुरान के मुताबिक असं देख रहे हैं कि कुरान ने सानू नजरिया हिदायत की दिता है। और जरा असल मौजू का मरकजी जुमला है वो ये वे कि किसी को मानना सिर्फ हिदायत के लिए है, जिसे वो लोग मनवाना चाहते हैं वो उसे हादी साबित कर दें, हम मानने के लिए तैयार हैं। हादी का मैरिट अल्लाह ने कुरान में बताया है। कल कुछ आयात नाल सत अठ आयात नाल मैं कुछ अर्ज की थी, आज भी कुछ आयात नाल अर्ज करना। आज मैं सूरह मुबारका सजदा दी है दो आयतें, दूसरी और तीसरी। पहली आयत चूंकि हरूफ मुकद्दयात चूं है उतनी लंबी मैं गुफ्तगू कभी नहीं की, अलिफ लाम मीम तो शुरू होती है। सूरह बकरा भी अलिफ लाम मीम तो होती है और सूरह सजदा भी अलिफ लाम मीम तो होती है। अल्लाह फरमाया अलिफ लाम मीम, इधर तो मैं हमेशा आख्या कि मैं गुफ्तगू नहीं करता, इस वास्ते कि थले खाली जगह उलमा ने छड़ दी है, मुफस्सरीन ने छड़ दी है।
मुफस्सिरीन ने खाली जगह छोड़ दी थी और साइड पे लिख देता है इनको या अल्लाह जानता है या अल्लाह का रसूल जानता है, अल्लाह जानता है या अल्लाह का नबी जानता है। तो आयत उतरी भी है तो जी अल्लाह ते नबी दा कोई जाती मामला सी ते वो आपस ही रख दे इत्थे क्यों लिखी नहीं। बहुत शुक्रिया यार। अल्फ लाम मीम काफ या ऐन स्वाद अल्फ लाम रा ये हरूफे मुकत्तियात हैं, कताशुदा अल्फाज ने जिम्मे लकड़ी का एक टुकड़ा दरमियान चो लिया जाए ना वो जड़ नजर आए ना वो पत्ता नजर आए तो पता नहीं लगता कि किड़े दरख्त की लकड़ी है। इस तरह यह हरूफे मुकत्तियात ने कताशुदा ने ना यदा पहला ना आखिरी दरमियान चो अलिफ लाम मीम बस अलिफ लाम मीम अलिफ लाम रा बस अलिफ लाम रा बकायदा आयत अलिफ लाम मीम जी मैं सूरह सजदा पढ़िए एक नंबर आयत है अलिफ लाम मीम ये अगर दायरा है दायरे के एक नंबर लिखे है यह बकायदा आयत है जबरील लैके आया कल बे रसूल से उतरी है जुबान रसूल चो निकली है नबी कुरान च लिखवाई है सानू पढ़ाई है तो पता कोई नहीं क्या बात है पता कोई नहीं। अच्छा बड़िया बड़िया नहीं दसिया तो मैं भी नहीं दसता मैं भी पता कोई नहीं जरा मैं याद है कुछ गल मैं सुना देना यह आयत हरूफे मुकत्तियात उतो उतरिया भी नहीं साढ़े सामने भी आईया ने अल्लाह फरमाता है इनके मुतल्लिक अल्लाह जानता है या रासखून फिल इल्म जानते हैं। अल्लाह जी तो सानू समझ ही नहीं तो साडे के आयत क्यों रखी है जड़ी मैनू समझ आई है मैं दसन लगा मैनू आई जड़ी मैनू आई है हो सकता इख्तराफ भी हो सकता है। अल्लाह ने कुछ ऐसी आयतें भेजी जो लोगों की समझ में नहीं आती और फिर मनवाता है कि मानो हमारे समझ में भी नहीं आती और फिर मनवाता है कि मानो। इसका मतलब है अल्लाह हरूफे मुकत्तियात को भेजकर बता रहा है मैं कुछ ऐसे भी भेजता हूं जिन्हें समझना जरूरी नहीं मानना जरूरी। सुभान अल्लाह बहुत शुक्रिया। कमाल है जनाब कमाल है जिनको समझना जरूरी नहीं और बस मानना जरूरी है वो जब आयतें समझ में नहीं आ रही जिस पर उतरी वादर समझ में कैसे आया। शुक्रिया के अलिफ लाम मीम ते नहीं गुफ्तगू अलिफ लाम मीम ते सिर्फ नहीं गुफ्तगू अगे खालिक ने फरमाया हूं मैं मेरा मौजू जनाब थे जहन से कुरान और हिदायत नजरिया हिदायत हूँ हिदायत नुसेंच रखना हादी नुसेंच रखना जदों तक फोकस ना किया जाए मौजू उस वक्त तक लुत्फ नहीं आएगा। अज गल होर होगी कल होर होगी एक मजलिस च भी गल हो पता ही नहीं लगेगा की पिया होता है तो कदे वास्ते इसकी मेहनत की गई। मेहरबानी खार के कायनात फरमाता है तंसीलुल किताबी ला रैब फीही ये जो किताब नाजिल की गई है ना ये किताब इसमें कोई शक नहीं है ये जो किताब नाजिल की गई है इसमें कोई शक शुबा नहीं है ये ला रैब है ये इसलिए ला रैब है जिसके मुंह से निकली है वो बेऐब है। सुभान अल्लाह जिसकी जुबान हलती गई और किताब बनती गई ये इसलिए ला रैब है कि बयान करने वाला बेऐब है। अल्लाह फरमाते हैं हमने इस किताब को नाजिल किया इस ला रैब फीही मिन रब्बिल आलमीन ये उस रब की तरफ से है जो आलमीन का रब है आलमीन का पालने वाला है। फिर खालिक ने फरमाया अम यकूलू नफ्तराहू मेरे हबीब जब तू किताब सुनाता है तो वो काफिर कह देते हैं कि तूने खुद ही ये बांध लिया है तूने खुद ही बयान कर दिया है ये इफ्तरा है नऊज़ुबिल्लाह ये झूठा बयान है। मेरे हबीब उन लोगों से जरा कह दे बल वल हक्कू ओए बकवास ना करो ये हक है। बहुत शुक्रिया ए आज का मौजू है लफ्ज हक नु संचित अल्लाह फरमाता है उनसे कहते हैं कि इस तरह नहीं झूठ नहीं ये हक है। हक का झूठ से क्या ताल्लुक झूठ कभी हक नहीं होता और हक कभी शुक्रिया शुक्रिया झूठ नहीं होता। अल्लाह फरमाते हैं ये किताब बल हुवल हक्कु मिन रब्बिका ये तेरे रब की तरफ से हक है ये तेरे रब की तरफ से हक है। आज मजलिस चाहन का वो ही हक अदा करेगा जिदे सेन चाज हक आ गया तो साइंस लफ्ज तो अगे पिछे नहीं होना आज एदे विच ही हदायत है लफ्ज हक ते तुझ रखना। अल्लाह फरमाता है कि तेरे रब की तरफ से हक है। अच्छा लितुन सिरा कौम मा आता हूं मिन नसीरन मिन कबलिका
चूंकि कुछ से पहले इन बंदों में कोई नजीर नहीं आया था, तुझसे पहले इन बंदों में इन्होंने कोई नजीर देखा ही नहीं, इनके पास कोई डराने वाला आया ही नहीं, तो हमने तुझे भेजा है इनको डराने के लिए किताब हक देके। ये किताब हक है, तेरे मुंह से निकलती है, और मेरे हबीब तुझे भेजा है नजीरन मिन कबलिक, इससे पहले इनके पास कोई नजीर ही नहीं, अरब के जाहिलों के पास, हमने तुझे डराने वाला बना के भेजा है। क्यों भेजा है? हमने तुझे भेजा नजीर बना के, तुझे भेजा बशीर बना के, जन्नत की बिशारत भी तू देगा, जहन्नम से डराने वाला भी तू है, और तेरे मुंह से निकलने वाला कलाम हक है। क्यों ये सारा इंतजाम किया? फरमाया ये हदायत आ जाए। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बड़ा अच्छा समाज फरमाया, ताकि ये बंदे हिदायत पा जाए। अब हमें कुरान का वास्ता बंदे बताए, इस हदायत के इंतजाम में कुरान अकेला है या कोई नजीर भी है? भाई कुरान अकेला है नहीं, हमने कुरान को भेजा हक बना के, और लुत्फ ये है कि जिसे अल्लाह ने बशीर कहा, जिसे नजीर कहा, जिसे शाहिद कहा, वो पैगंबर बाद में नहीं आया, कुरान बाद में आया है। भाई मिलाद मुस्तफा पहले हुआ, 40 साल के बाद पैगंबर की जबान अक्दस से ये कुरान जारी हुआ। पैगंबर पहले आए या कुरान? पैगंबर पहले, हाथ धोगे, ये हक है और हिदायत के लिए आया है। कमाल ये है कि ये पहले नहीं आया, और मोहम्मद पहले आया है। आप बताओ इन दोनों हाथियों में पहला नंबर किसका है? और चौथे नंबर लगाने वालों, किताब का नंबर दूसरा है। सुभान हैदरी। शुक्रिया, मेहरबानी। पैगंबर पहले आए, कुरान बाद में आए, कुरान बाद में आए, कुरान 40 साल लेट है, हादी लेट नहीं है। कमाल है, इसका मतलब है हादी किताब से पहले भी हादी है, हादी किताब के बाद भी हादी। हादी पहले आया। बहुत शुक्रिया नौजवानों, मेहरबानी करके कुछ गल्ला जरूर महफूज करो अपने से। मैं दीवारों तो नहीं लिखना चाहता, मैं जनाब दे अजहान तो लिखना चाहता, मैं कुलूब तो लिखना चाहता। मेहरबानी, पहले पैगंबर आए, बाद में कुरान है, ये हक है। भाई कुरान हक है, अगर कुरान हक है तो फिर पैगंबर क्या है? सूरह मुबारक निशा दिया के मजीद पढ़ देना, खाल के कायनात निशाद फरमा हबीब या अय्युहन नासु, फिर मोमिन ने कहा, फिर मुसलमान ने कहा या अय्युहन नासु, ए इंसानों, हदायत है इंसानों के लिए, या अय्युहन ए इंसानों जी, कद जाअकुम रसूलु बिल हक्की मिन रब्बिकुम, कुरान भी रब की तरफ से हक है, रसूल भी रब की तरफ से हक है। आज का मौजू है कि अल्लाह हदायत देता है हक के जरिए, अल्लाह हिदायत देता है हक के जरिए। जिस जिसने हादी की तलाश करनी है और हमें हादी मनवाना है, और तुम भी यार कुछ मेहनत करो, कुरान उठाओ और पूरा पढ़ के बताओ कुरान में किस किस को अल्लाह
भाई कुरान हक है तो कुरान हदायत देगा, मुस्तफा हक है तो मुस्तफा हदायत। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। मेरा मजमा मेरे तो जरा अगे जा रहा, क्योंकि जड़ी मेरी मंजिल है तुसी उसे पहले खलोते हो जाते, मैंने बड़ा लुत्फ आ रहा है। कम से कम ऐसे मजमे, शुक्रिया जी सवार साहब, तुसी जरा अगे जा रहे हो, मैं समझ गया। अल्लाह हक, अल्लाह भी हक है, अल्लाह भी हक। सूरह मुबारका यूनुस दी आयत मजीद पढ़ते हैं, खार के कायनात फरमाते हैं फसालिकुम अल्लाह रब्बुकुम अलहक, लोगों जान लो कि तुम्हारा रब हक है। अच्छा, रब भी हक, रसूल भी हक, कुरान भी हक, और जब हदायत आती ही हक की वजह से है, हो कैसे सकता है कि मोहम्मद चले जाए और कोई हक छोड़ के ना जाए। उम्मत मुस्तफा की हदायत का इंतजाम तो कोई हो, अल्लाह भी हक है। लो मेरा ख्याल है मेरे वास्ते बड़ी आसानी पैदा कर दी थी, वो कोई इतने दोस्त ने उन्हें नारा ला दिता है, उन्हें नारा ला के दस है जिथे तू मुन्ने घंटे बाद आने तेन हूं ही दसने आली हक आज नारा लाया मैं, उन्हें उन्हें ही दस दिता, उन्हें क्या तू तफसील ना लो रहे। हम पहले ही जानते हैं कि नबी ने कहा था हक अली के साथ है, अली हक के साथ है। अगली मंजिल की समझ ही नहीं आई। ऐ जिहड़े मलंग जिहनूं आंदे ना मलंग, ये चौका बाजारा चाहते सन अली हक दा इमाम, अली। मैं सोचता सो यार अली हक के, अली हक के मौला, अली हक के अली हक दा इमाम, ये मैं समझ नहीं सी आती। मैं छेवीं सतवीं की गल पे करना, हूं समझ है मैं। जो मैं छेवीं सतवीं सा उदो मैं दसा भी अली हक ने, यह तो गल ठीक है। आ जे आते ने अली हक दा इमाम, ये मैं समझ नहीं सी आती यार अली हक ये पिछे लगो, अली आप इमाम है, हक दा इमाम है। वो मैं दसो इमाम आंदन जो अगे हो, इमाम अगे हों, अली खुद हक है ते खुद इमाम भी है। अली इमामे हक तो है, इमामे हक, इमामे हक तो है, ते अली हक दा इमाम है। मैं समझता सा इन्हें बूटी पीती, एक दिन नशे चाहते ने अली हक दा इमाम, वो मैं साहब लिया इना इना बूटी नहीं पीती, इना नशा नहीं किया, एक दिन नबी दी हदीस पूरी पड़ गए, क्योंकि पैगंबर ने यहां तक नहीं कहा कि अली हक के साथ है और अली हक के साथ है, फरमाया अल्लाह हक को उधर मोड़ जिधर अली बढ़ता है, है हक को उधर फेर दे जिधर जिधर अली मुड़े, ताऊंदे सन अली हक दाई। इहदा मतलब है मैं कोई तुहाडे इल्म च इजाफा करन नहीं आया, मैं साहब ला लिया कि मैं कोई अहले चकवाल तुहाडे इल्म च इजाफा करन नहीं आया। तुसां ते 15 मिनटां बाद तकरीबन 24 मिनटां बाद तुसां ते मेरा मौजू ही खत्म कर छड़े, जिहड़ा मैं घंटे बाद पढ़ना सी तुसां पहले पढ़ दिता है। इहदा मतलब तय हो गया कि हम इल्म में इजाफा करने नहीं आए, लोगों को कुछ बताने आए। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इल्म में है, हमने दलाइल देने हैं उन लोगों को जो हमें कहते हैं कि ये नहीं मानते। हजरत हम हक को मानते हैं, अल्लाह ने हक को हदायत का जरिया बनाया है, कुरान पे हाथ रख के जिन्हें मनवाना चाहते हो हक साबित करते जाओ, हम मानते हैं।
मेरे मोहतरम सामने अल्लाह हक है। शुक्रिया नौजवान अली। अल्लाह हक है, पैगंबर हक है, और कुरान बड़ा लुटाएगा हक है। हूं तुसी हदायत वाली सब जी। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। ये सूरह मुबारका अल अहकाफ की आयत में कीता पढ़ना चाहते ए सेंच रहे। अल्लाह हक है, पैगंबर हक है, कुरान हक है। उस हक ने एक हक की जुबान से हक कहलवाया। उस हक ने एक हक को कहा तू बोल, जो बोलेगा वो हक है। ये जुबान बोलती गई कुरान बनता गया। भेजने वाला भी हक, कुरान को भेजने वाला भी हक, जिसकी जुबान से निकला वो भी हक और ये भी हक। इसका मतलब है पैगंबर की जुबान फजूल में नहीं हलती, जब इसको हरकत होती है हक निकलता है। ये जबान ही जबान हक है। अब पता चला अली जबान नहीं चूसते थे, हक वसूल करते थे। सुभान अल्लाह। हमारा एक कायनात सुभान अल्लाह। मेहरबान मेरे मोहतरम सामईन, इदा मतलब है अल्लाह भी हक, पैगंबर भी हक, और कुरान भी हक। हक हदायत का जरिया है, क्योंकि अल्लाह ने फरमाया हमने भेजा इसलिए है ताकि लोग हिदायत पा जाए। हदायत हक के जरिए आएगी ना। अब अल्लाह ने कब कहा है कि यहाँ चकवाल वाले आए और हदायत ले जाएं और कसूर वाले किसी और जगह चले जाएं? जब कोई हक होता है उसके पास इंसान भी आ सकते हैं, जिन भी आ सकते हैं। क्या बात है, बहुत शुक्रिया कितना भाई। हक क्या है? नबी ये हक हज के दौरान सरकार दो आलम सुबह की नमाज जरा मक्के तो हट के पड़ी। सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन भी नाल सन। हजूर ने जिन्हें वेले किरत की सुबह की नमाज दी ते कुरान पाक ही पढ़ना सी। जाहिर है हजूर नमाज पढ़ाने वाले हो। लोग कहते ने कलाम है शायर, बस जुबान है शायर। आज तो हमने बड़ा कलाम आपका सुना था, आज तो आपकी जुबान से हम सुन रहे हैं। नबी की जुबान से निकली हुई आयात को कोई दोहराए तो और है, मोहम्मद खुद सुनाए तो और। पैगंबर नमाज पढ़ाई नमाज सुबह और सहाबे कराम के पीछे सब से वो नमाज की किरत हजूर ने इस अंदाज में की के जिन सन उठे जिथे नमाज हजूर पढ़ा रहे सन उठे जिन मौजूद सन। बंदे सुन के घबरा गए, पता लग जाना इस मकान च जिन ने। ओनू किराए से कोई नहीं देता, ओनू खरीदता भी कोई नहीं, जिन ऐसा हक है। उथे जिन सन पढ़े मौजूद सन जिथे हजूर ने नमाज पढ़ाई, वो किराए से जिन्ना ने सुन ली हजूर दी नमाज पढ़ाने वाली किराए जिन्ना ने सुन ली। उन कुरान ने बयान किया, पढ़िए खार के कायनात फरमाते ने इस सरफ न अलैका, जब हम फेर लाए तेरी तरफ, उनको ले आए हम तेरी तरफ। जिन पर फिरते सुनते अल्लाह फरमांदा सुन तेरे नेड़े कर देता। फिर अल्लाह फरमांदा नफरन मिनल जिन्नी, जिन्नों की एक जमात थी जिनको हम फेर के तेरी तरफ ले आए, वो जिन कुरान। फिर अल्लाह फरमांदा यस्तमीउन अल कुरान, उन्होंने इस हक को सुना है। हक की जुबान से हक को सुना, कुरान की तलावत को पैगंबर से सुना। वो जेड़े बड़े जिन्ना सुनिया वो किबला सारे जिन वो सुन के सरकारे दो आलम को कुरान। अल्लाह फरमाता फलम्मा हाजर रूहू, वो पैगंबर की बारगाह में हाजिर हो गए। कुरान
सुना और हाजिर हो गए। अगर कोई जिन हाजिर करने वाला बैठा हो वो मेरे ख्याल है बेहतर समझे, तो जिन्हें जहाजर होंगे ने वो भी कुछ ना कुछ शायद जानते हो, साढ़े तो कभी आया नहीं ना कोई हाजिर होया। आते ने उ एक बाबा है वो जिन हाजिर कर ले, वो फिर तुम्हें पता है जेड़े वे बाबा जी आते हैं कि लाओ जनाब मैं जिन हाजिर कर लगा, घर के भी दीवारों लग जाते कि हम खबर की होने। शुक्रिया जी मेहरबानी। घर के दीवारों लग जाते हैं उस बंदे वड़े वड़े जवान बंदे दो चार फड़िया होंगे जिद जिन हाजिर होने लगता है। तुहानू एक गल दसा, वह जरा हाजिर करता ना वह भी पिछो को डरता ये जेड़े वे जिन की ताकत आ गई। मैं कई क्लिप वेखे ने कि जिन कढ़ने वाले को मारे जिदे जिन हाजिर हो, मेरा हाथों समझ जो वेख्या होगा वो मैं तो थोड़ा मैं पता वरना मेरे इलम च नहीं है गलत सारिया। अलबत् मैं वेख्या किसी विखाया कि जिन कढ़ने वाले ने जिन हाजिर किया तो हाजिर होकर उन्होंने फंड फंड के हाजिर करने वाले तो उस गल ला छड़िया। मतलब है उन्होंने फड़िया जाता हों की वो आते नहीं हूँ, उन्होंने पता ही नहीं पा लगता कि मैं किनू पाया मारना, बावे वाले पाया मारना कि घरद्या पाया मारना। तुहानू पता है जिहड़ियां बीवियां दे शौहर जरा सख्त ने उन्हां च भी जुमेरात नू हाजिर हुंदे ने ताकि शौहर नू दो तरह चपेड़ा मार लीए कस के वह बेचारा बार चाह की दुकान ते बह के आंदा वह तो बड़ी शरीफ है हाजिर होए सा गल है ते उन्हूं केड़ा पता लगता, उन्हूं केड़ा पता लगता। इहदा मतलब है जिन सीधा दिमाग ते असर करदा। क्या बात है, मौला तुम जल्दा खैर दे भाई थोड़ी समझदारी तो सदके जिद जिन नाजर हो जिन्हू मर्जी मारता है चुक चुक भांडे बार सुटता है लोग उस को डरते ने उन्होंने पता है दिमाग ठीक नहीं। और जिस पे जिन हाजिर हो जाए यहाँ तो उसका दिमाग ही खराब हो जाता है और जिसकी बारगाह में हाजिर हो जाए कमाल है, कमाल है भाई। ये जितने जिन हम पे आते हैं हमारे दिमाग को ही ले जाते हैं, सीधा दिमाग पे असर करते हैं। और जिन्हों का जिनके दिमागों पे असर हो वो बंदे और हैं जिसका असर जिन्हों के दिमागों पे हो। भाई मौला तुम जजाए खैर दे, जिन्हों का असर जिन्हों दिमाग पै गए वो दिमाग और हैं और जिसकी तलावत का असर जिन्हों के दिमागों पे पड़ जाए उसे हाथी कहते हैं। मैं एक जुमला कह रहे हैं आज तुम तवज्जो रखी, अल्लाह फरमाता वो सुने और वो हाजिर हो गए। कालू उन्होंने कहा, कहा जाके वो हाजिर कब हुए, नबी तलावत कर रहे थे लुत्फ आएगा। अल्लाह फरमाता कालू अनसितु तो एक दूसरे से जिन कहने लगे और चुप हाय हाय और चुप हो जाओ और गौर से सुनो। जिन्हों ने कभी पहले कुरान नहीं सुना था हर किरात पर चुप नहीं हुए, जब हक के मुंह से हक निकला उनका चुप चुप, जब सारे चुप हो गए तो चुप करा के उन्होंने कहा सुनो, सुनते रहे। फलम्मा उजिया वल्लौ इला कौमिहिम मुंसिरीन, फिर वो अपने कौम की तरफ वापस गए और जाके अपने कौम को डराने लगे और कहने क्या लगे कारू उन्होंने कहा या कौमना ऐ हमारी कौम, सारी कौम इकट्ठी हो गई, सरदार जिन ने आख्या इन्ना समेना किताबन उन्जिला मिन बादी मूसा, हम वो किताब सुन आए हैं जो मूसा के बाद नाजिल हुई। सुभान अल्लाह, बहुत शुक्रिया। हम वो किताब सुन के आए हैं जो मूसा के बाद नाजिल हुई है और करते क्या है मुसद्दिकन लिमा बैना यदैही, और वो पहली आने वाली किताबों की तस्दीक भी करती है। हम वो किताब सुन के आए हैं जो तौरात की भी तस्दीक करे, इंजील की भी तस्दीक करे,
और जबूर की भी तस्दीक करे। हम उस किताब को सुन के आए हैं। कौम ने कहा वो किताब करती क्या है, मेरा मौजू करती क्या है, फरमा दिन यहती इलल हक, वो हक की तरफ हदायत कर। सुभान अल्लाह, वो किताब हक की तरफ हिदायत करती है। और फिर फरमाते हैं वा इला तरीक मुस्तकीम, वो सीधे तरीक की तरफ, सीधे रास्ते की तरफ हिदायत करती है। वो किताब सुन के आए हैं जो हिदायत करती है। किताब से किताब सुन के नहीं आए, हाय हाय, किताब से किताब सुन के नहीं आए, एक हक को एक हक से सुन के आए हैं। आप बताओ जिन्नों को तबलीग कुरान की वजह से हुई या मुस्तफा की वजह से? बोलो बोलो मेरे मैम। भाई कुरान तो सहाबा भी पढ़ते थे और कुरान तो उम्मत भी पढ़ती थी, ये दोबारा अपनी कौम को लेके आया। अल्लाह फरमाता हाजिर और हाजिर खिदमत होंगे और कहने लगे ए हक सुनाने वाले, हम हक की हमायत करना चाहते हैं। पैगंबर ने फरमाया गवाही दो कि अल्लाह के बाद मैं उसका रसूल हूं। इना ईमान ले आंदा, ए बंदे मोमिन हो गए। कौन बंदे तो मुराद जिन है, बंदे तो मुराद हुंदा गुलाम। ए गुलाम होके ए आके हाजिर होके पहला गए अपनी कौम नू लियांदा। ओ जदों तो नबी इन्हां कोलों बैत लई है ते नबी इन्हां नू कलमा पढ़ाया है, उदों पैगंबर ने लोगों नू आख्या सी कि मैं जरा बाहर जा रहा मक्के तो तुसा पिछे नहीं आओ। पैगंबर कले गए, कले जिन्हां कोल कले, जिन्ना को नबी कले गए ते जाके उन्हां दी गल सुनी, उन्हां नू तबरीक कीती, अल्लाह दा पैगाम पहुंचाया, वो मोमिन हो गए जिन। हजरत हमें पागल न समझे, हम हाथी उसे मानते हैं जो जिन्नों को भी हदायत दे, ते जिन्नू जिन चंबड़ जा रो हाथी नहीं हो सकता। मेरा ख्याल है इसका मतलब हादी वो होगा जो इंसानों को भी उसी तरह डील करे, डील करे, और जिन्नों को भी उसी तरह डील करे, जिन्नू जिन इताअत करन, चंबड़ ना जान। जे चंबड़ने वाली गल तुहानू याद करावां तां दसना, एक जंग से वापस आते हुए पैगंबर ने एक कुएं में पानी के लिए कुछ बंदों को भेजा, उन्होंने जिन चंबड़ गए, उन्हें थले रस्सी नाल बाल्टी या कोई मछ बन के भेजी, उन्हें थले फाड़ ली। शरारती एडे सन जो पंजा सत्ता ने जोर लाया, एक को नाना दूजा नार रड़िया, तीसरा बंदा नार रड़िया, पूरा जोर लाया होवे, कदी तुसा रस्सा खिचदिया वेख्या होवे बच्चियां नू, एक पासे छड़ दिए ते बाकी तो फिर मेहरबानी। ओदो रस्सा उन्हें छड़िया जो पंजा सत्ता पूरा जोर ला लिया, उन्हें थल्लो फोका छड़ दिता, वो सारे डिगे। वो वापस आके पैगंबर को कहने लगे उस कुएं में कुछ भी नहीं मगर पता नहीं क्या है, तो सगौरी नहीं फरमा, उस कुएं में कुछ भी नहीं मगर कुछ है, है। फिर जिस तरह खैबर में 39 दिन के बाद कहा था, फिर फरमा ऐन अली, अली कहां है? अली का जी हाजिर। फरमाया अली पानी लेके आओ, फौज प्यासी है, पानी लेके आओ। बस अमर ये नहीं था कि पता कर वहां क्या है, अली पानी लेके आओ। हूं लुत्फ होने लगे, साथियों हजरत अली कहने लगे आओ भाई, तुहानू स्वाद ही नहीं आया। हजरत अली फरमाने लगे आओ भाई, सब तो अगे वो लगे जो डिगे सन।
ਜਿਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਸਾਈਕਲ ਮਾਰਿਆ ਹੋਵੇ ਘਰੋਂ ਬੰਦਾ ਆਵੇ ਆਹ ਤੈਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਮਾਰਿਆ ਤੇ ਜਿਹਨੂੰ ਬੱਚਾ ਹੋਵੇ ਉਹ ਅੱਗੇ ਕਿ ਹੁੰਦਾ ਐ ਜੇ ਆਓ ਬਾਈ ਉਹ ਨਾਲ ਟੁਰ ਪਿਆ ਉਹਨਾਂ ਕੇ ਯਾਰੀ ਪਰ ਵਿੱਚ ਵੇਖੋ ਕੁਝ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਹੀ ਵਿੱਚ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਇਹ ਬੜੀ ਤਕਲੀਫ ਵਿੱਚ ਹੈ ਵੀ ਕੁਝ ਵਿੱਚ ਹੈ ਵੀ ਕੁਝ ਹਾਏ ਹਾਏ ਅਲੀ ਫਰਮਾਨਦੇ ਹੈ ਇਸੇ ਕੋ ਹਾਦੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਰਵਾਇਤ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸਹਾਬਾ ਅਲੀ ਕੂਵੇਂ ਮੇ ਬਗੈਰ ਸੀੜੀ ਕੇ ਉਤਰੇ ਕੂਵੇਂ ਮੇ ਬਗੈਰ ਸੀੜੀ ਕੇ ਉਤਰੇ ਔਰ ਤਲਵਾਰ ਲੈ ਕੇ ਉਤਰੇ ਹਮਨੇ ਜਬ ਦੇਖਾ ਤੋ ਅਲੀ ਹਵਾ ਮੇ ਤਲਵਾਰ ਚਲਾ ਰਹਾ ਥਾ ਹਮਨੇ ਕਹਾ ਹੈ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਮਾਰ ਕਿਸੇ ਰਹਾ ਹੈ ਅਲੀ ਮਾਰ ਕਿਸੇ ਰਹਾ ਹੈ ਚੰਦ ਮਿੰਟ ਅਲੀ ਨੇ ਬਾਤੇ ਕੀ वो वतीरा था अली का पहले दावत इस्लाम देते थे फिर कहते थे नहीं कबूल करना तो भाग जा जो कहता था भागना भी नहीं मुझसे लड़ अली फरमाते थे पहले हमला कर उसके बाद हमला करते थे तमाम मराहल से गुजर कर अली तलवार चला रहे थे अली की तलवार चल रही थी जब तलवार का मामला खत्म हुआ तो अली पानी लेके बाहर निकले और पैगंबर के पास आए और रास्ते में चलते चलते लोग पूछ रहे थे ये अली तुम मार किसे रहे थे तलवार किस पे चला रहे थे सहाबा फरमाते हैं वो तो अली ने आके नबी को बताया कि या रसूल अल्लाह उसमें जिन थे और काफिर थे मैंने दावत इस्लाम दी मगर उन्होंने हमला कर दिया लिहाजा मैंने हमला करके मारे और पानी लेके आ रहा हूँ हजरत या मोहम्मद को नजर आते थे या अली को और जिसको रियाया नजर ना आए वो हादी नहीं होता राजी हैं अल्लाह हक है पैगंबर हक है कुरान हक है तीन हक ऐसे हैं जो मैंने बयान किए और अगर तुसी सूरह मुबारका मेरे कोलो जनाब अल इनाम दी आयत मजीद सुनो तो इधर मैं इख्तिताम दे देना सूरह मुबारका अल अनाम खालिके कायनात ने आवाज दी खालिक फरमाते हैं हबीब इन बंदों से कह दो कि इन नल हुक्म इल्ला लिल्ला जो हुक्म है वो सिर्फ अल्लाह का जो हुक्म है वो सिर्फ अल्लाह का है और ये जो बात हम कर रहे हैं यक सुसल हक का यही हक की बात है यही हक का किस्सा है यही नहीं जरा तर्जमा किया नहीं करता यही बयान हक है अल्लाह एक है हुक्म उसी का चलेगा तुझे हक बनाएगा तो वो हक कुरान को हक बनाएगा तो वो हक और यही बयान हक है मैं कुरान पूरा ध्यान नाल पढ़े दो गल्ला ने जिथे अल्लाह ने यक सुसिल हक हक का किस्सा हक वालों की बात बयान हक या बयान हक आया है सूरह अल अनाम में अल्लाह के लिए कि अल्लाह का हुक्म चलेगा यह है बयान थोड़े बंदे बोले ने यह है बयान हक मुकान लगा यह है बयान एक बार हक सारे आखना यह है बयान इन वद ने कस सुल हक यह है बयान हक या अल्लाह ने अपने साथ कहा कि मेरा हुक्म चलेगा ये बयान हक है तो या जब मुबाहला हुआ हाय हाय अल्लाह फरमा फकुल तालो ना दो अपना ना वा अपना कम व निसाना व निसा कम व अनफुसना व अनफुसा कम सुम्मा नब्दहिल फनाजल लानत अल्लाह अलल काजबी तुम अपने हम अपने मोहम्मद हसनैन को हैदर को जहरा को जब लेके जा रहे थे अल्लाह फरमा रहे इन्ना हाजा लहुवा कससल हक यही बयान हक हाय हाय यही बयान हक है इसका मतलब है वो हक पैगंबर हक
है बंदे ना माने। कुरान बोलो वो लम यलद वलम युलद है वो ना माने। अल्लाह को अल्लाह जैसे हक की ना माने, रसूल जैसे हक की और यार ना माने, और कुरान जैसे हक की। कुरान पे मेरा हाथ है यार, आप भी कोई कुरान पे हाथ रख के बताओ, जब उस हक की ना माने, इस हक की ना माने, इस हक की ना माने, फिर वो कौन से हक थे जिन्हें मोहम्मद ले गया है। हुण तो अड्डा हक बनता है जरा सब तो पिछे सी उन्होंने आली हक, जो आगे थी वो बतूल हक। अंगुष्ठे शहादत के साथ हजरत इमाम हसन थे हक, यहां हुसैन थे हक। हजूर अल्लाह ने इन पांच को हक कह के पूरी दुनिया पे वाज़े किया। और जब मुझसे लड़ने वाले को पसंद नहीं करते, इनसे लड़ने वालों को पसंद करते। अल्लाह हक है, जो उसके मुकाबले में आए वो हक नहीं। नबी हक है, जो उसके मुकाबले में आए वो हक नहीं। कुरान हक है, जो किताब इसके मुकाबले आए किताब हक नहीं। अली हक है, जो उसके मुकाबले में आए हक नहीं। हसनैन हक है, जो मुकाबला करे हक नहीं। और जहरा हक है, और जो मुकाबले आए वो हक नहीं। अजीजा ने गिरामी कदर शब्बीर इत्थे सन जिदन मुबाला हुए। मैं आज दे मुकम्मल इत्थे कीती है तकरीर के अल्लाह हक को हदायत का सबब बनाता है, और बंदो हादी तलाश करने के लिए उनको ढूंढो जो हक है, और हक ही की वजह से हदायत होगी। इत्थे हुसैन सन जिथे मैं कुरान रखे, जरा इत्थे तुसी बच्चा उठाओगे कभी अगो वेखेगा कभी पिछों वेखेगा। जो शब्बीर ने मुबाहले वाले दिन सदके जावा इत्थे बह के पैगंबर दूसरे शहजादे नूं चुक सकते सन, मेरा खैर कुछ जिम्मेदारियां देना चाहते सन शब्बीर नूं। वाह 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 वाह, मेरा ख्याल है बाबा जी कुछ जिम्मेदारियां शब्बीर नूं देना चाहते सन। शब्बीर ने इत्थे बह के अगों वेख्या ते मुकाबले ते मुनकरे तौहीद सन, मुनकरे लम यलद वलम युलद सन। ते जो पिछों वेख्या ते जिंदगी च पहली बारी शब्बीर वेख्या के मां गली च टुरदी आउंदी। मेरे मौला ने अपनी हयात तैयबा च अपनी वालदा माजदा नूं या घर वेख्या सी या मस्जिद च वेख्या, पहली बारी शब्बीर पिछों वेख्या ते पिछे इमामत अगे रिसालत दरम्यान च इसमत बुरका पोश है। मां गली च वेख्या, गली तो बाद अगे जंतुल बकी चो गुजरदा वेख्या। तुसी कदी मदीने जाओ तो जरा जिथे मुबाला होया वह मैदान वेख के आओ, किसी पुराने बंदे नूं पुछना या उत्थे शेख साहब ने बिस्मिल्लाह, शेख साहब उत्थे मौजूद ने, इमाम कोट भी बड़ा वड्डा मौजूद है मदीने, उत्थे नमाजा पढ़ो सजदागाहां मिल जांदियां ने, पूरियां सहूलतां मौजूद ने, अलहमदुल्ला मुजतहिद ने उत्थे बैठे ने। तुसी जाओ उन्हां नूं दस देणगे कि मुबाला कित्थे होया। अजकल उत्थे मस्जिद है उन्हां बना दित्ती है, चंगा कीता ने, जिहड़ा ना रख्या ने कोई गल नहीं, ना उन्हां ऐसा रख्या कि शायद इत्थे शिया ना हो, सानू इस गल नाल कोई गर्ज नहीं। ये बड़ा अच्छा कीता है, जिथे बतूल टुर के गई है उथे मस्जिद ते बना दिती। सजदे ते हुंदे ना अल्लाह नूं उथे, कोई गल नहीं। मां पिछे आउंदी वेखी ना, ते फिर मेरे मौला ने मेरा ख्याल उदन ही तय कर लिया भई मां मेरी अम्मा गली चो पैदल भी टुरदी है, अगो सड़क ते अगो बाजार अगो फिर जाके जंतुर बकी ते उथे मैदान मुबाला। मैंने उदन ही शब्बीर ने कितो तक लोगो शुक्रिया अदा करोगे जहरा के चल का, उदन ही शब्बीर ने तय कर लिया ले नाना तू तो तहफ्फुज़ वास्ते धी घर नहीं रखी, जितन दीन ते मुश्किल बनी मैं धी लेके निकला लो। पैगंबर ने तो तहफ्फुज़ वास्ते बेटी बार लेंदी, शब्बीर ने इस्लाम के तहफ्फुज़ वास्ते बेटी बार बार। ऐ वाओ मुसलमानों वड्डी नूं भी मारिया जे निक्की नूं भी मारिया,
ਵੱਡੀ ਵੀ ਜ਼ਖਮੀ ਗਈ ਹੈ ਛੋਟੀ ਵੀ ਜ਼ਖਮੀ ਗਈ ਹੈ ਵੱਡੀ ਦੇ ਰੋਣ ਤੋਂ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਤੰਗ ਸਨ ਛੋਟੀ ਦੇ ਰੋਣ ਤੋਂ ਸ਼ਾਮ ਵਾਲੇ ਤੰਗ ਸਨ ਵੱਡੀ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਬਣੇ ਛੋਟੀ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਬਣੇ ਦੋ ਮੁਹਰਮ ਹੈ ਆ ਗਈਆਂ ਨੇ ਉਜੜੀਆਂ ਕਰਬਲਾ ਇੱਕ ਰਵਾਇਤ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਉਸਤਾਦ ਮੁਕਰਮ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸਨ ਕਿ ਬਲਾ ਸਾਬਰ ਹੁਸੈਨ ਨਕਵੀ ਮੰਡੀ ਬਹਾਉਦੀਨ ਜੇਕੋ ਪੁਰਾਣਾ ਬੰਦਾ ਬੈਠਾ ਤੇ ਯਕੀਨਨ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਕਿ ਬਲਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਮੇਰੇ ਉਸਤਾਦ ਮੁਕਰਮ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਤੇ ਬਹੁਤ ਆਏ ਨੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਇਹਨਾਂ ਪਿੰਡਾਂ ਚ ਔਰ ਅਸ਼ਾਰ ਕਿ ਬਲਾ ਸਾਬਰ ਹੁਸੈਨ ਨਕਵੀ ਮੰਡੀ ਬਹਾਉਦੀਨ ਉਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ये गरीब न थी जो गरीब मशहूर हो गई ये अमीर बाप की अमीर बेटी मंग मंग के गरीबा दियां तियां कपड़े पाती मंग के कई बार भरा गुस्सा करते ने पे तू क्यों मंगनी है जो असि गरीब हाँ ते तू वड्या घर चो लियानी है इसी करके फिर पानी है शादी तो बाद फिर देन जानी है कभी गुस्सा ना करना नौजवानों में सालाना पैगाम मुहर्रम शायद देना जरूर हाँ जेड़ी गरीब की भैन मंग के कपड़े पाए गुस्सा ना करें शक ना कर यह जो पेकिया दिया घर चुनिया ने गुआढ़ियों को मंग के पादियां ने सिर्फ लोगों से साबित कर दिया ने कि मेरे पेके वसते सदके जावा महसूस नहीं होने दिया कि मेरे वीर गरीब ने सहुरिया घर के दुआरे मंगण तो सहुरिया की इज्जत वास्ते मंगदिया ने आदि ने शादी तो बाद मैं तेरे दो सूट वापस कर देंगी मेरे शौहर को बने नहीं तो कम से कम लोग आखेंगे ये अपने घर बड़ी सौखी है ती उस अजीम शख्सियत ने जिड़ी कभी पेकिया की इज्जत बना मर जाती है कभी सहुरिया की इज्जत बना मर जाती है कुरान की मैं कसम है बीबी ज़ैनब देना पेके गरीब सर ना सौरे गरीब सर ते हशर वाले दिन उसे कुर्ते झूठेगी जिद्या वीर के जोड़े अरश तो आते सर हशर वाले दिन उसे कुर्ते झूठेगी ते हाथ में गैप जो आवाज आएगी आ सारा की बेटी आके वीर के कतलों की गवाह बन हमारी आई आ सवारी आई आ हशर का मैदान लग गई आवाज आएगी हूरा ने जन्नत एक बारी किदा दरबार है अल्लाह का कुर्सी किदी लगी है नबूवत दी नाल इमामत दी नान के दाद के कुर्सियां ते बह गए नी दरबार सच्चे दा सच्चा लग गई आज तेनु ज्यादा देर खलोना नहीं पेगा ज़ालिम का नहीं आदल का दरबार है मैं पढ़िया बीबी ज़ैनब पकड़ के हूरा ने जन्नत ए शाम च कनाता कि नहीं लवाईयां तेरे नाने ने अल्लाह दे हुक्म नाल ते शाम च अमारी ते सवारी नूरानी फरमाया अल्लाह दे हुक्म नाल तेरे बापे भेजी फरमाया तौहीद नबूवत ते वलायत दी कचहरी है एक बारी वापस जाके तौहीद नू नबूवत ते वलायत नू आखो अगर नाराज ना होवो तो उंज ना आवा जिमें मैं बाजारों चो गुजरी जिमें मैं दरबार च गई गरीब नहीं सी ए शामे गरीबा नहीं सी ए बड़े अमीर लोग ने जिन्हें लोका गरीब आखे मैं दी अमीरी दी रवायत पढ़ा अपने उस्ताद मुकर्रम वाली पढ़ देना याद आ जाएगी उन्होंने रूह में सारे स्वाब हो जाएगा फरमाते ने जब घर से निकलने लगी तो हजरत अब्दुल्ला ने फरमाया बतूल की बेटी मेरे घरे भरे घर से इतना सामान लेके निकल लोगों को पता चले किसकी बहू जा रही है हाँ सदके जाओ लोगों को पता लग गया अली दी धी पहली बारी लंबा सफर की इतने ज्यारतों के काफले जाते हैं इतने बाहर के मुल्क लोग जाते हैं अटैची केसा तो पता लग जाता है अमीर बीबी कपड़िया दिया गठनिया तो पता लग जाता है आबाद रहो गरीब बीबी सवारी तो पता लगता है पराडो ते आवे
अगे आके जांच से पवे पता लग जाता है, जी पिंडों पैदल आवे अगो वैगन से जाए पता लग जाए, सवारियों तो पता लगता है। फरमाया ऊंट आला नस्ल से लै जा, कजाव्या दे परदे आला कीमती लै जा। जदों हजरत अब्दुल्ला ने आख्या ना सहरा दी धी पहली बारी पे निकलनी है लंबे सफर ते, तेरे पेके भी गरीब नहीं ते सहुरे भी गरीब नहीं। बीबी ने एक गल की है तुहाडा दिल काबू नहीं रहना। बीबी फरमाया सहुरियां वाले घरों चो बहुतियां शैवां वह चुकदियां ने जिन्हां दे पेके गरीब हैं। इत्थे मैनू रोण आउंदा रो रो गया ना कदी तेरे पेके मार ना मुकदे। पर मैं कुछ भी नहीं, एक मां दी करम पड़ते सन चार कनीजा हजरत अब्दुल्ला ने दितियां। पर मैं मेरे नाल फिजा मौजूद है, पर मैं अगर मेरा भी कोई हक है कि तेरी खिदमत गुजारी वास्ते, पर मैं ए कनीज तेरी नाना इंसाफ करेगी। रोए क्यों, मैं तो इज्जत पे पढ़ना। जेड़ा बंदा मजले से पहली बार आंदा वो आंदा उन्हें इज्जत पड़ी ते एवें ही रोंदे ने। तेनू मैं दसना अगर पहली बार आया अज दी आए निकली है ना कि जिदी जुत्ती साफ करने वास्ते कनीज नाल सी, आए रोंदे एवें नहीं। इन्हां नू पता है वह नंगी पैरी बाजार। ओनू जंगलां दे कंडे चुभदे रहे। एक बीबी कनीज तेरा खाना तैयार करेगी, तीसरी तेरा लिबास दुरुस्त पेश करेगी, ये चौथी कनीज खैमे दे बाहर बैठे जिथे पड़ाओ होगा वह आने वाली सियारत करने वाली बीबिया दसेगी कि बीबी अजे मिलना चाहते नहीं आई। कदी ना रोवे किसी काम में। मेरा ख्याल है सहन च गल तुहाडे आ गई। एक तेरी नालैन साफ करेगी, एक तेरा खाना बनाएगी, एक कनीज तेरा लिबास दुरुस्त करके पेश करेगी, और एक कनीज तेरे दरवाजे के पवेगी ताकि बगैर इजाजत तो तेरे खेमे दे अंदर कोई दाखिल ना होवे। पिट दे तावालों को शिमर बगैर इजाजत तो। दस मुहर्रम दी डीगर सी ए चार कनीजा का जिक्र मेरे उस्ताद फरमाते सन करबला तक मिलता है अगे नहीं मिलता। ना इन्हों किसे कतल किया, ना इन्हों किसे गिरफ्तार किया, ना ये दौड़िया ने, लेकिन तारीख गुम में ये कनीजा कितने गई। कतल नहीं हुई, दौड़िया भी नहीं, कैद भी नहीं हुई, आखिरी जुम्मे गई कि दस मुहर्रम की डीगर ने जो बतूत के पुत्र का सर नोके सना से बुलंद होया शिमर सौ बंदा नाल लेके नेज़ियां वाले जो लुटन वास्ते आया। आज कतार सौ बंदे दी खड़ी सी, बलदियां खेमे च बतूल दी धी खड़ी सी। लोग सख्ती करते ने मुसाहिबे च ते गुस्ताखी तक भी टुर जांदे ने। ओ यारा किसे सख्ती दी लोड़ नहीं, मुसाहिब दे अगे ही नरम कोई नहीं, मुसाहिब सारे सख्त ने। मेरे नजदीक बड़ी सख्त मुसीबत की गल है, शिमर ने पूछा इन्हों विचों अली दी बेटी केड़ी। एक मलाऊन कह लगा सानू की पता है, जो पहले किसे उन्होंने वेख्या ही नहीं तो किवें पता लगे कि वह कौन ने। एक शरीर अगे वध्या, उस आख्या जरा मैं अंदाजा लाया मैं जान गया कि वही है कि उस आख्या गौर नाल वेखो चार बीबिया ने जड़िया एक बीबी दे इर्द गिर्द इंज फिर ने इंज फिर ने जिमें हाजी काबे का तवाफ करते, एक अगे आउंदी एक पिछे एक सज्जे एक खब्बे। क्योंकि जो शिमर सामने आया ना नेजा लैके उदो बीबी ने उन्हें कनीजा नु सच के आख्या राती मेरे वीर आख्या सी ना बत्ती बुझा के जिस जाना है वो टुर जाए। हुण मैं पई आनी आ चिट्टा देना, तकिया करो बाहर निकलो इस फौज नु आखो असी बतूल दी धी नु छड के आ गए। जो तुम तकिया करोगे हया कर मेरे प्यो के दुश्मन ने यह आप घर तक छड़ आएंगे। जो शौक होगा कि तुसा इन्हें छड़ दिता सामने आके चारे कह लगियां बीबी तेरी इज्जत की कसम है असी राती नहीं पछताइया, असी दिने नहीं पछताइया, तेरे अकबर की लाश आने नहीं पछताइया,
तेरे वीर का सर कटिया गया तो नहीं पछताइया हूं असी पिया पछतानी पछतावा सन बीबी आख्या मैं इजाजत देनी है तुर जाओ मेरे घर पछता के ना रहो कह लगियां एक बार सानू हुक्म करो असी दसीए क्यों पिया पछतानिया ए चौवां कनीजा दियां जुत्तियां तो मैं दोवे धियां दे दुपट्टे वारा इन्हां चौवां बीबी नूं आख्या असी पछतानिया पईआं असी पुत्तर घर क्यों छड्डा इत्थे कतल हुंदे तेरा पर्दा बचांदे टुकड़े हो जांदे असी परोजे अशर नबी रूहां दियां सज़ा पुत्तर तेरी धी दे बुरगे तो निसार कीते बीबी फरमाया तुहाडे अकीदे नूं मैं खुशाइंदगी नाल वेनी आ मैं तुहाडे वास्ते दुआ करां कहण लगियां जाणा असां नहीं पुत्तर घर छड्डन या तेरा पर्दा बचाइए इत्थे आंसू डिगे ने मेरी मुर्गे दी रो के वरमान जे मेरा बचना हुंदा ते अब्बास नूं इजाज़त अपनी अकीदा का इजहार कर लो एक अगे खलोगी एक पिछे एक सच्चे एक खब्बे आखरी जुमला किबला अगली बीबी जिहड़ी खलोती हुंदी सी ओहनूं नाल दियां एक मिनट भी अद्धा मिनट भी खड़ा नहीं सन होण दिंदियां ते नाल दी आंदी सी बस ठीक है तू हट जा मैं खलोनी हां फिर पिछली आंदी सी तू हट जा मैं खलोनी हां ओहनां इह तवाफ वेख के अंदाजा लाया कि जिहदी हिफाजत पियां करदियां ने इह सरदार बीबी है अजादारो अकबर दे सीने दी परछी तो जंजीर मारन वाले नौजवानों मैं तुहाडे दिल नूं किवें काबू करां मैं तुहानूं किहड़ा नरम करके जुमला सुनावां जिहड़े अकबर दे सीने दा जख्म बर्दाश्त नहीं करदे तुम किवें सोचोगे ते किवें बर्दाश्त करोगे भावें अंदाजे नाल ते भावें यकीन नाल शिमर ने बीबी दे सर च नेज़ा मार उस नेज़े ते ज़ारा दी बेटी दी चादर बुलंद मेरे उस्ताद फरमाते ने ना भागी थी ना किसी ने कत्ल किया ना चारों को किसी ने कैद किया जब इन चारों कनीज़ों ने ज़ारा की चादर को बुलंद देखा ज़ैनब आलिया की चादर को उतरा हुआ देखा ये ज़ैनब का नंगा सर देख के चारों मर गए अल्लाह नु कह रही सन साढ़े साहब